एवरीवन दोस्तों, एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। देखिए यहाँ पर इंटेक्स का जो होम थिएटर होता है यहाँ पर मेरे पास रिपेयर के लिए आया है और यहाँ पर इसका मॉडल नंबर आपको दिखा देता हूँ IT 1825 बीट्स और ये 2.1 होम थिएटर है दोस्तों। यहाँ पर देख सकते हो कस्टमर का कहना है कि इसके अंदर से कोई आवाज़ जो है वो यहाँ पर अच्छी तरह से नहीं आ रही है, यानी कि इसमें कोई लूज़ कनेक्शन है। तो चलिए इसमें हम सप्लाई देते हैं और देखते हैं। तो मैं यहाँ पर इसको ये देखिए 220 वोल्ट सप्लाई दे दिया है। यहाँ पर इसकी लाइट जो है वो जल चुकी है और जो है यहाँ पर इसका जो ब्लूटूथ है कनेक्शन वो मैंने कर दिया है। तो अभी इसमें कोई भी NCS सॉन्ग आपको चलाकर दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखिए ये जो है स्पीकर मैंने यहाँ पर कनेक्ट कर दिया है, एक स्पीकर। इसी से हम दोनों चैनल को चेक करेंगे और जो ऑफर है इसका यहाँ से है। तो ये वीडियो आपको अगर अच्छा लगाऊंगा दोस्तों, या फिर इस वीडियो को कोई भी सीखने के लिए मिलता है आपको, तो आई होप इस चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों। तो चलिए टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ पर आपको कोई मूवी का सॉन्ग चलाकर नहीं बता सकता मैं, वरना कॉपीराइट आ जाएगा। तो आपको यहाँ पर कोई भी NCS सॉन्ग चलाकर दिखा देता हूँ मैं, या सुना देता हूँ। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर सॉन्ग जो है मैं चला देता हूँ। तो बेस इसका बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पर वर्क कर रहा है और इसका जो एक सैटेलाइट स्पीकर है वो भी यहाँ पर अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है। बट अभी देखते हैं दूसरे चैनल को यहाँ पर चलाकर। तो इसको यहाँ पर डिस्कनेक्ट कर दिया है मैंने और दूसरे इसमें लगाते हैं। तो देखिए यहाँ पे सैटेलाइट में कोई भी जो आवाज़ है वो हमें यहाँ पर सुनने के लिए नहीं मिलती है दोस्तों। तो चलिए फटाफट से इसको मैं बंद कर लेता हूँ। सेटअप को जो है मैंने यहाँ पर बंद कर दिया है और इसके पीछे का पैनल खोलेंगे दोस्तों और देखेंगे इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है, क्या दिक्कत है। जो एक सैटेलाइट का इसमें आवाज़ नहीं आ रहा है और एक सैटेलाइट में आवाज़ आ रहा है दोस्तों। यहाँ पर देखिए पिछली बार इसके अंदर चूहे गए थे, जिसके कारण इसकी पूरी वायरिंग यहाँ पर कतर दी थी चूहे ने। तो यहाँ पर चूहे इसके अंदर ना जाए इसके लिए मैंने यहाँ पर ये मेटल की जाली लगा दी है दोस्तों। अगर आप भी चूहे से परेशान है और वायरिंग बार बार कतर रहे हो इस होल से, जो एयर का होल होता है इसके थ्रू अंदर जा रहा है, तो आप यहाँ पर इस तरीके का कोई भी मेटल का जाली लगा सकते हो। तो चलिए इनके सभी स्क्रूओं को यहाँ पर मैं डिसमेंटल कर देता हूँ और अंदर देखेंगे इसमें क्या प्रॉब्लम है क्या नहीं। तो कैमरे को यहाँ पर मैं सेट कर लेता हूँ दोस्तों। इसके जितने भी स्क्रू लगे हुए थे यहाँ पर सभी स्क्रूओं को मैंने जो है यहाँ पर डिसमेंटल कर दिया है, यानी कि निकाल दिया है। अब इस वायर को पकड़ के इसको यहाँ पर इस तरीके से खींच लेते हैं। तो देखिए दोस्तों इसके अंदर सीन जो बना हुआ है आप देख सकते हो। इसका जो ट्रांसफार्मर है यहाँ पर ट्रांसफार्मर का ये जो इधर का जो नट बोल्ट है वो खुल चुका है और यहाँ पर देख सकते हो इसकी PCB जो है वो भी, मदरबोर्ड जो है इसका ये TDA 2030 का जो बोर्ड है ये बोर्ड भी टूटकर इस तरीके से अंदर गिर चुका है और शायद चूहों ने इसका जो ये है ये जो पोर्ट है ये पोर्ट भी यहाँ पर कतर दिया है दोस्तों, जिसके कारण यहाँ पर इसमें प्रॉब्लम बन रही है, जैसे कि आप इस वीडियो में देख रहे हो। अभी इसको जो है यहाँ पर इसके ट्रांसफार्मर को हम अच्छे से यहाँ पर फिक्स कर देंगे और इसकी कोई IC वगैरह यहाँ से बर्न तो नहीं हुई है, जिसके कारण वन साइड की जो सैटेलाइट है जिसमें आवाज़ नहीं आ रहा है उसमें हम देखेंगे दोस्तों। तो चलिए अभी यहाँ पर कैमरे को जो है मैं सेट कर लेता हूँ और इस ट्रांसफार्मर को सबसे पहले हम यहाँ पर फिक्स कर देंगे स्क्रू की मदद से नट बोल्ट लगाकर। देखते हैं इसके अंदर तो ऐसा कुछ भी नहीं पड़ा है, ना ही स्पीकर से कुछ लगा हुआ है, फिर भी हम यहाँ पर इसको अच्छे से फिक्स कर देंगे और बाद में देखेंगे क्या इसके IC में DC वगैरह तो नहीं आ रही है। ये जो बोर्ड है ये बोर्ड मैंने ही इसमें न्यू डलवाया था, लगभग 1.5 से 2 साल पहले की बात है ये, इसको मैंने ही यहाँ पर लगाया था। तो चलिए अभी 1-1.5 साल बाद ये दोबारा हमारे पास आया है। इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है, बट यहाँ पर ये इस तरीके से प्रॉब्लम कर रहा है कि एक साइड में इसकी आवाज़ ही नहीं आ रही है, एक चैनल में इसकी आवाज़ ही नहीं बन पा रही है। तो कैमरे को सेट कर लेते हैं यहाँ पर और सबसे पहले इस ट्रांसफार्मर को हम यहाँ पर फिक्स करेंगे। तो बने रहिएगा वीडियो में दोस्तों। मेरी हर वीडियो से आपको कुछ ना कुछ यहाँ पर सीखने के लिए मिलेगा, तो वीडियो को बिना स्किप के एंड तक देखिए। और यहाँ पर देखिए दोस्तों इसको जो है फिट करने से पहले यहाँ पर आपको एक बात बता देता हूँ मैं। देखिए कस्टमर ने जो है ये वायर जो देख रहे हैं आप यहाँ पर, ये देखिए यहाँ पर इसको यहाँ पर पहले खोला था शायद, ये देखिए वायर कट करके यहाँ पर जॉइंट कर दिया है और यहाँ पर देखिए बिना शोल्डरिंग का जॉइंट कर दिया है, देख सकते हो आप यहाँ पर। ये देखिए ऐसे ही पेच मार दिया है और यहाँ पर टेपिंग भी नहीं किया है और यहाँ पर भी देख सकते हो ये भी वायर यहाँ पर टूटे हुए हैं और जो हमारे सैटेलाइट के वायर होते हैं ये भी वायर यहाँ पर टूटे हुए हैं और PCB हमारी कुछ इस तरीके से है। ट्रांसफार्मर भी देख सकते हो
ये लूज कनेक्शन के कारण यहाँ पर ये प्रॉब्लम बन गया है। तो अच्छे से इस ट्रांसफार्मर को फिक्स कर देंगे, इसकी वायरिंग कर देंगे और बाद में देखेंगे कौन सी आईसी वगैरह तो इसमें प्रॉब्लम नहीं कर रही है, जिसके कारण यहाँ पर एक स्पीकर चल रहा है सेटेलाइट का और एक नहीं चल रहा है। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पर इसको मैं सबसे पहले फिट कर लेता हूँ और यहाँ पर जो कनेक्शन है, कनेक्शन आपको बता देता हूँ। इसके सिर्फ आउटपुट का कनेक्शन कर रहे हैं सेटेलाइट स्पीकर की, जो कि यहाँ पर इसका देख सकते हो आप लेफ्ट राइट और ग्राउंड है और यहाँ से उठा लेना है। तो सबसे पहले इसको मैं यहाँ पर फिक्स कर देता हूँ दोस्तों। देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पर जो सबसे पहले हमने ट्रांसफार्मर के वायर देखिए, आपने यहाँ से हमने शोल्डरिंग कर दिया है और जो जॉइंट था वो जॉइंट को यहाँ पर हटा दिया है, देख सकते हो। अभी आपको इधर से दिखा देता हूँ मैं, यहाँ पर देखिए, ये देखिए यहाँ पर जो है लेफ़्ट राइट और ये ब्लैक जो है ग्राउंड है। तो ये लेफ़्ट राइट और ग्राउंड या सेटेलाइट के आउट है। तो यहाँ पर देखिए स्पीकर के वायर है। तो यहाँ पर देखिए आप, ये जो पट्टी है सीधा ये पट्टी यहाँ पर आ रही है और यहाँ पर देखिए स्क्रू का लाइन बना हुआ है यहाँ पर स्क्रू कसने का। तो ये ग्राउंड है इसका और ये देखिए ये दोनों येलो और रेड ये लेफ़्ट राइट चैनल है जो कि यहाँ पर है। ये देखिए यहाँ से नीचे से आपको बता देता हूँ, जो कि रजिस्टेंस से आ रहा है, देख सकते हो आप 18 नंबर और 16 नंबर रजिस्टेंस से ये होकर वायर आ रहे हैं। यहाँ पर देखिए ये यहाँ से येलो कलर का आ रहा है और ये यहाँ से जो है ये रेड कलर का आ रहा है। तो दोनों यहाँ पर रजिस्टेंस जो है पैरेलली लगे हुए हैं, जो कि सेटेलाइट के हैं लेफ़्ट और राइट के। इसकी वायरिंग सीधी, ये देखिए यहाँ पर आपको बता दिया है, ऊपर एक ग्राउंड है और रेड और जो येलो है ये लेफ़्ट राइट है। तो यहाँ पर मैंने कर दिया है कनेक्शन, शोल्डरिंग अच्छे से कर दी है, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हो। अभी यहाँ पर ये सेट जो है आपको चालू करके दिखा देता हूँ। सबसे पहले हम इसको फिक्स कर देंगे और फिक्स करने के बाद में इसको जो है आपको रन करके दिखाता हूँ। सप्लाई देने से पहले हम इसको पावर देकर एक बार चालू करें। तो यहाँ पर देखिए इसका लाइट जल चुका है। अभी जो है यहाँ से मैं सॉन्ग को कनेक्ट कर देता हूँ। तो मैंने कनेक्ट कर दिया है, बेस जो है यहाँ पर चालू हो चुका है। अभी जो सेटेलाइट है, सेटेलाइट को यहाँ पर देखिए, सेटेलाइट भी यहाँ पर चालू हो चुका है। अभी देखिए दूसरा सेटेलाइट भी यहाँ पर अच्छे से वर्क कर रहा है दोस्तों। तो अभी जो है यहाँ पर मैंने ये NCS सॉन्ग लगा दिया है दोस्तों, ताकि कोई कॉपीराइट इशू यहाँ पर ना आए चैनल पर। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो है सॉन्ग को मैं बंद कर देता हूँ और इसको हम यहाँ पर इसके जो ट्रांसफार्मर को हमने यहाँ पर फिक्स कर दिया है, इसकी PCB को अंदर से फिक्स कर देंगे। यहाँ पर एयर का जो पोर्ट है उसको फिक्स कर देंगे और फिक्स करने के बाद में इसके सभी स्क्रू को यहाँ पर अच्छे तरह से लगाकर कस्टमर को दे देंगे दोस्तों। अभी इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। तो दोस्तों, ये वीडियो अगर आपको ज़रा भी हेल्पफुल लगी होंगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करें और मुझे सपोर्ट करें दोस्तों। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम। फाइनली मुझे ये पता चला है दोस्तों, कस्टमर से कॉल करने के बाद में ये अच्छे तरीके से वर्क नहीं कर पा रहा था, जिसके कारण कस्टमर ने इसे फेंक दिया था। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए।